किस देश का सामान इस हाइड्रोलिक प्रेस की नीचे टिक कर इसकी बैंड बजा देगा? सबसे पहले अमेरिका, नहीं रोक पाया। देखिए दूसरे नंबर पर नेपाल, नेपाल की बारी है। देखिए नेपाल तीसरे नंबर पर पाकिस्तान, पाकिस्तान की बारी है। देखते हैं क्या होता है। पाकिस्तान की वो सामान टूट गया। देखिए चौथे नंबर पर इजराइल, इजराइल की बारी है। देखिए थोड़ा सा आ रहा है, फिर अभी देखो ये टूट गया इजराइल का भी। मुझे लगता है इंडिया का प्लास्टिक का खिलौना इस हाइड्रोलिक प्रेस के नीचे टिक कर इसकी बैंड बजा देगा। लेकिन उसे देखने से पहले भारत से प्यार करने वाले लाइक और सब्सक्राइब करें, कमेंट में जय हिंद लिखो, और पाकिस्तान से प्यार करने वाले लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में पाकिस्तान जिंदाबाद लिखो। आज देखते हैं कौन सा देश सबसे ज्यादा ताकतवर है। सब दिखा दो अपने देश की पावर। आखिर में तो इंडिया का प्लास्टिक का खिलौना भी इसके सामने नहीं टिक पाता।